أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم رحيم. آواز آ رہی میری؟ سورہ کہف کی آیات 45 سے 59، یعنی رکوع 6، 7 اور 8 تینوں کا چونکہ ایک ہی مضمون ہے تو اکٹھا کر دیا ہے. اور شروع اس طرح سے ہوتا ہے یہ کہ وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا حَيَاةُ الدُّنْيَا، یعنی اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہیں حیات دنیا کی حقیقت اس مثال سے سمجھاؤ کہ آج ہم نے آسمان سے پانی برسا دیا تو زمین کی بہت خوب گھنی ہو گئی، یعنی بہت ہی ہریالی گرینری آ گئی، اور کل وہی نباتات بھس بن کر رہ گئی جسے ہوائیں اڑائے لے پھرتی ہیں. اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. یہاں پر وقان اللہ علیٰ کل شہین مقتدرہ جو ہے، اس پر ایک سوچ کہیں تھوڑے سی دیر، کہ جو قدر ہے، قادر و قدیر، یہ لفظ تینوں قرآن شریف میں انٹر کنورٹیبل یعنی میننگ کے حساب سے، یعنی اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور اللہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، یہ بار بار آیا ہے. تو فرق اس میں یہ ہے کہ جو لفظ قادر ہے وہ طاقت رکھنے والا، یعنی غالب و گرفت کرنے والا، پکڑنے والا اس کے لیے، اور قدیر جو ہے اللہ کے سوا کسی مخلوق کو قدیر نہیں کہہ سکتے، یعنی قادر عام ہے، قدیر جو ہے خاص ہے. قرآن و حدیث میں کسی جگہ پر بھی انسان یا فرشتے یا کسی مخلوق پر قدیر استعمال نہیں ہوا ہے. مطلب قادر کے لیے یہ ہے کہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ زید چلنے پھرنے پر قادر ہے، لیکن بغیر کسی قید کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ زید قادر ہے یا قدیر ہے. ہاں، اللہ کی قدرت کاملہ ہے، وہ اقتدار ہے کل اس کا، تو اس لیے وہ قادر بھی ہے اور قدیر بھی. تو یہاں پر یہ ذرا الفاظ جو ہے انٹرچینجبل میننگ کے تھے، تو ہم نے کہا ذرا سے بات کر لیں. مقتدرہ معنی یعنی ٹوٹل اقتدار جو ہے اسی کا ہے. اب آپ کو معلوم ہے کہ اس کی جو قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ آج کل جو ہمیں نظر آ رہی ہے وہ چھوٹی سی چھوٹا سا ایک نمونہ ہے جو وائرس کے نام سے مشہور ہے اور ہر کوئی جانتا ہے کہ کتنا اس نے پوری دنیا کو لاک ڈاؤن کر رکھا ہے. یہ اللہ کی قدرت ہے جو اس کو اس نے دی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ سورہ بقرہ میں یہ آیت آئی تھی کہ اللہ اس سے ہرگز نہیں شرماتا کہ مچھر یا اس کی حقیر تر کسی چیز کی مثالیں دے. تو انڈیڈ اللہ از ناٹ اشیمڈ ٹو سیٹ فار این ایگزامپل ایون آف اے مسکیٹو اور اینی تھنگ اسمالر. دیکھیے مسکیٹو پھر بھی نظر آتا ہے اور وائرس تو نظر بھی نہیں آتا، لیکن یہ خود جو ہے یہ وائرس ایک ایسی چیز ہے کہ جسے اب دنیا کے ہر شخص کو نام سن لیا ہے اس نے، اور اس کو پتا ہے کہ یہ کووڈ جو ہے کتنا خطرناک وائرس ہے اور اس سے انسان کس قدر بے بس ہو کے مر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس زمانے میں جب کہ 1400 سال پہلے یہ آیت آئی تھی، بہودتا جو ہے یہ لفظ جو ہے ایکچولی مچھر، فیمیل مچھر کے لیے. اور آپ کو اب معلوم ہوا ہے یعنی 1200 سال کے بعد کے جو مچھر ہے اس کے ملیریا جو ہے وہ فیمیل پھیلاتی ہے. تو یہ ایک چلتے ہوئے ایک بات ذہن میں تھی کو شیئر کر لوں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ مسکیٹو سے پوری دنیا میں، حالانکہ یہ دیکھیے اس کا ریشو یہاں لکھا ہے میں نے کہ 0.2 انچ ہوتا ہے مسکیٹو، جبکہ وائرس جو ہوتا ہے 6-0 کے بعد، یعنی 20 نینومیٹر چھوٹا. وائرس 45,000 times smaller than the width of a human hair. میں اس کو ذرا سا بیان کرنے کے بعد آگے چلتا ہوں. مقصد آج یہاں پر وائرس کے بارے میں ڈیٹیل نہیں ہے، لیکن اس پہ ڈیتھ آف انفلوئنزا جو وائرس ہوا تھا 1918 میں، اس سے 50 ملین لوگ انتقال ہوئے، اور اسٹیمیٹڈ نمبر آف ملیریا جو ڈیتھ ہے ہر سال تقریباً 500,000 ہوتی ہے. اور یہ چونکہ ملیریا لٹل مخصوص ایریا میں دنیا کے، تو اتنا ہمیں آئیڈیا نہیں ہوتا، لیکن اب چونکہ ورلڈ وائڈ ہے کووڈ 19، تو ٹوٹل ڈیتھ اب تک 1.4 ہو چکی ہے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف وائرس ایک ایسی چیز ہے جو آ گئی ہے، اور ہم کو یہ معلوم ہوا ہے کہ اس بیماری سے پوری دنیا لاک ڈاؤن ہو گئی ہے اور اتنے اموات ہو رہے ہیں. اف یو تھنک یو ڈونٹ ہیو وائرس، تھنک اگین. سائنٹسٹ ہیز اسٹیمیٹڈ دیٹ 380 ٹریلین وائرسز اینڈ 38 ٹریلین بیکٹیریا آر لیونگ آن اینڈ ان سائڈ یور باڈی رائٹ ناؤ. یہ بہت سے لوگوں کو اور ہمیں بھی بہت تعجب ہوگا کہ یہ کس طرح سے ممکن ہے کہ اتنے ٹریلین وائرسز انسان کے جسم میں اور اوپر اور باہر اندر ہوتے ہیں. ایکچولی
Some are causes illnesses, but many simple coexist with you. They live in the human body, hidden away in the cells, in the lungs, blood, and nerves, and inside our gut. तो ये एक मुख्तसर सी बात हम करके आगे चलते हैं कि राज मकसद ये नहीं है कि किस तरह से ये इन्फेक्ट करता है और किस क्या फ़ायदा मंद है, किस तरह ये हुल करता है वायरस वगैरह को। तो यहाँ आगे चलते हैं कि दूसरी आयत है, ये माल और ये औलाद महज दोगी जिंदगी की हंगामी आराइश है, असल में तो बाकी रह जाने वाली नेकियाँ ही तेरे रब के नज़दीक नतीजे के लिहाज से बेहतर हैं, उन्हीं से वाबस्ता की जा सकती है। तो ये बिल्कुल क्लियर है कि ये जो दुनिया के जो जीनत है यानी माल दौलत दुनिया की औलाद वगैरह, ये सब ये हमारी आजमाइश के लिए दी गई हैं, उसे ध्यान में रखने के लिए ये बात अल्लाह ताला रिपीट करा रहे हैं कि याद रखो कि ये जो हमने दुनिया की जो आसाइश और आराम दिया है ये इसमें एक टेस्ट है। फिक्र उस दिन की होनी चाहिए जबकि हम पहाड़ों को चलाएंगे तो तुम जमीन को बिल्कुल बढ़ा ना पाओगे, यानी नेकेड हो जाएगी, कोई को नहीं होगी माउंटेन या ट्रीज कुछ नहीं होगा, हम तमाम इंसानों को इस तरह घेर कर जमा करेंगे कि अगले पिछले में से एक भी ना छूटेगा। इस मजमून को कि पहाड़ जो है गाले की तरह रुई की तरह उड़ेंगे, ये भी हमने सुना है, उसकी हम बताते हैं कि ये अब हो सकता है कि ग्रेविटी उस वक्त वर्क ना करे और पहाड़ों को जो ग्रेविटी खींच रखा है वो छोड़ दे, तो पहाड़ जो है जाहिर है फिर वो पहाड़ों का यानी ऊन की तरह यानी काटन की तरह घूम के फिर है। एक और जो आयत है रमन में, आज तो पहाड़ों को देखता है और समझता है कि खूब जमे हुए हैं, मगर उस वक्त ये बादलों की तरह उड़ रहे होंगे, ये बात की इस तरफ इशारा गई है कि हम जो है जमीन को हमवार करके फिर सीधा सबको जमा करेंगे। यहाँ पर अब सबके सब तुम्हारे रब के हुजूर सब दर सब पेश किए जाएंगे, लो देख लो आ गए ना तुम हमारे पास उसी तरह जैसे हमने तुमको पहली बार पैदा किया था, तुमने तो ये समझा था कि हमने तुम्हारे लिए कोई वादे का मुकर्रर ही नहीं किया है। इंसान को ये गलत कहनी है कि जो वक्त है वो बहुत दूर है और कोई ऐसी बात बहुत से लोग नहीं मानते इस बात को, क़यामत को या चेक एंड बैलेंस को, तो समझते हैं कि बस यही जिंदगी है। तो ये बात मुनकिन आखिरत के लिए बहुत ही यानी बताई गई है कि तुम जो हो ऐसे ही हाजिर हो जाओगे जैसे इस दुनिया में खड़े हुए हो, और नामा अमाल सामने रख दिया जाएगा, उस वक्त तुम देखोगे कि मुजरिम लोग अपनी किताबी जिंदगी के अंदर आ जाए जो कुछ उसमें लिखा हुआ है उसे डर रहे होंगे और कह रहे होंगे कि हाय हमारी कमबख्ती एक ऐसी किताब है कि हमारी कोई छोटी बड़ी हरकत ऐसी नहीं रही जो इसमें दर्ज ना की गई, जो कुछ उन्होंने किया था वो सब अपने सामने हाजिर पाएंगे और तेरा रब किसी पर ज़रा जुल्म ना करेगा। यानी ऐसा अर्ज नहीं होगा कि किसी ने कोई जुर्म ना किया हो और वो खाम खा उसके अमाल नामे में लिख दिया जाए, और ना ही ये होगा कि आदमी को उसके जुर्म से बढ़कर सजा दी जाए या बेगुनाह पकड़कर सजा दे दी जाए, ऐसा नहीं होगा, और वो जो कुछ होगा उनके सामने लिखी हुई जो चीज़ होगी उसमें हर छोटी बड़ी चीज़ लिखी हुई होगी और खुद वो गवाही देंगे कि हाँ ये हमने ये ऐसी हरकत की थी। याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, ये प्यार जो है वो 6-7 दिन का आ चुका कराने, लेकिन यहाँ पर एक खासदार की तरफ इशारा है तो हम उसकी तरफ जाते हैं। याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इबलीस ने ना किया, वो जिनों में से था इसलिए अपने रब के हुक्म की अतात से निकल गया। अब क्या तुम मुझे छोड़कर उसको और उसकी जरूरत को इतना सरपरस बनाते हो, हालांकि वो तुम्हारे दुश्मन है, बड़ा ही बुरा बदल है जिसे जालिम लोग प्यार कर रहे हैं। यानी यहाँ पर शैतान को एक तो एक इबलीस कहा गया है। इबलीस क्यों कहा गया शैतान को, इसलिए कि इबलीस जो है जो आपके उसमें है क्या नाम है अरबी में मबलूस से है, जिसका मतलब ये होता है कि वो डेस्परेट हो गया है, नाउमीद हो गया है और हिम्मत तोड़ बैठा है, यानी अब उसकी कोई उम्मीद नहीं कि वो बख्शा जाएगा, तो इसलिए वो डेस्परेट होकर और चूंकि डेस्परेट हो जाना ही शैतान का नाम हो गया है तो इसलिए इसका नाम इबलीस हो गया है। इतना में ये बात पोशीदा यानी मिली हुई कि उसमें फ्रस्ट्रेशन की वजह से वो इतना गुस्से में यानी आया है कि अब वो हद धोकर हर बाजी को ये कोशिश करता है कि इंसान को अपने साथ मिला ले, तो इसलिए वो
जो है इसको इबलीस यानी मायूस शुदा हकीकत उसकी सामने लाएगी उसके नाम से इबलीस से। और उसके बाद हाँ इसमें चूंकि ये बात थी कि आदम को सजदा करो तो इबलीस ने ना किया, मगर फरिश्तों ने किया था, क्योंकि इसलिए कि फरिश्तों को इख्तियार नहीं दिया गया था कि करे या ना करे, मगर जिन्हों को इख्तियार दिया गया था इस तरह इंसानों को दिया गया। तो मतलब मलाइक यानी फरिश्तों के बारे में कुरान शरीफ में है कि अल्लाह जो भी उनको देता है हुक्म उसकी नाफरमानी नहीं करते, वही करते हैं जो उनको हुक्म दिया जाता है। इसी तरह सूरह नहल ने फरमाया वो सरकशी नहीं करते अपने रब से जो उनके ऊपर से जो ऊपर है यानी इनकी जो जिम्मेदारी है उससे हटते नहीं, डरते हैं और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया गया है। तो ये कुरान में बार बार बताया गया है कि फरिश्ते जो हैं उनको कोई इख्तियार नहीं दिया गया सिवाय इसके कि हुक्म माने, और क्योंकि जिन को इख्तियार दिया गया था इसलिए वो उसमें से यानी उसने हरकत की उसने बागी हो गया। इसी तरह इंसान जो है उसका इख्तियार दिया गया है कि वो अल्लाह का हुक्म माने या ना माने, अगर ना मानेगा तो फिर उसका हश्र उसी शैतान के साथ होगा जैसा कि उसने नाफरमानी की थी। मैंने आसमान और जमीन पैदा करते वक्त उनको नहीं बुलाया था और ना खुद उनकी अपनी तकलीफ में उन्हें शरीक किया था, मेरा ये काम नहीं है कि गुमराह करने वालों को अपना मददगार बनाओ। यानी अल्लाह ताला का स्टेटमेंट जो है ये मतलब ये है कि शयातीन आखिर तुम्हारी ताअत और बंदगी के मुस्तहक कैसे बन गए, बंदगी का मुस्तहक तो सिर्फ अल्लाह है खालिक है, और इन शयातीन का हाल ये है कि आसमान और जमीन की तकलीफ में शरीक होना तो क्या ये तो खुद मखलूक है। तो बहुत से लोगों ने जो किस तरह से शरीक कर लिया भी दूसरी आयत आती है, फिर क्या करेंगे ये लोग उस रोज जबकि उनका रब उनसे कहेगा कि पुकारो अब उन हस्तियों को जिन्हें तुम मेरा शरीक समझ बैठे थे। यहाँ पर शरीक से मुराद यहाँ पर सिर्फ बुत ही नहीं है बल्कि अपनी ख्वाहिश नफ्स भी है और वो लोग भी जिनको ये समझते थे ये बचा लेंगे, ये उनको पुकारेंगे मगर उनकी मदद को ना आएंगे और हम उनके दरमियान एक ही हलाकत का घड़ा मुश्तरक कर देंगे। यानी यहाँ पर जो एक दूसरे के दोस्त बने हुए हैं खुदा के बागी, वहाँ पर वो एक दूसरे के दुश्मन होंगे, ये मतलब है यहाँ पर। और इसमें ये इम्पोर्टेंट पार्ट जो है तो शरीक समझ बैठे थे, इसका मतलब यहाँ पर है कि मजमून जो है कुरान ने कई जगह आया है, जैसे यहाँ अपने नफ्स की पाबंदी करना यानी उसको फॉलो करना वो भी शिर्क में आता है। हम देखते हैं कि लोग जो है शैतान को बुरा भला कहते हैं लेकिन जब काम करते हैं तो वो शैतानी काम ही करते हैं, तो गोया उन्होंने शैतान को अपने काम में शामिल कर लिया। तो ये शिर्क जो है इतिकादी नहीं बल्कि शिर्क अमली है, और कुरान को इसको भी शिर्क कहता है। इसकी मिसालें कुरान में कई हैं, मिसाल के तौर पर ये जो आयत का रेफरेंस दिया है ये तकरीबन 12 है और इसमें ये तमाम रेफरेंस अगर आप निकालें तो बड़ी लंबी लेक्चर हो जाएगा, इसलिए हमने सिर्फ रेफरेंस दिया कि इसके अंदर ये ख्वाहिश नफ्स के लिए माल व दौलत के लिए औलाद के लिए या दुनियादारी के लिए जिसके लिए भी आप काम करते हैं उसके अंदर ये जो है शिर्क जो है शामिल हो जाता है, इसलिए कि आप जो है उस मकसद आपका जो है खुदा को खुश करना नहीं बल्कि दुनिया को या हम अपने को या रिश्तेदारों को या जो भी रीजन से वो अल्लाह के सिवा किसी को भी खुश करने के लिए जो काम होता है वो शिर्क में शामिल हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने बचाए सारे मुजरिम उस रोज आप देखेंगे और समझ लेंगे कि अब उन्हें इसमें गिरना है, वो इससे बचने के लिए कोई जाय पना नहीं पाएंगे। और हमने इस कुरान में लोगों को तरह तरह से समझाया अगर इंसान बड़ा ही झगड़ालू और झगड़ालू वाकया हुआ है यानी बहुत आर्गुमेंट करता है, उनके सामने जब यह हदायत आई तो उसे मानने और अपने रब के हुजूर माफी चाहने से आखिर उनको किस चीज ने रोक दिया है, इसके सिवा कुछ नहीं कि वो मुंतजर रहे, ये वो वेट कर रहे हैं कि उनके साथ भी वही कुछ हो जो पिछली कौमों के साथ हो चुका है, या ये कि वो अजाब को सामने आते देख लें। यानी जब तक उनके सामने अजाब नहीं आए वो बिलीव करने वाले नहीं मालूम होते। यानी यानी रसूलों को हम इसलिए भेजते हैं कि फैसले का वक्त आने से पहले लोगों को फरमाबरदारी के अच्छे और नाफरमानी के बुरे अंजाम से खबरदार कर दें, और ये जो है ये मानकर नहीं देते। अब इसीलिए यहाँ आगे कहा गया है रसूलों को हम इस काम के सिवा और किसी गलत के लिए नहीं भेजते कि वो बशारत और तनबी की खिदमत अंजाम दे दें, मगर काफिरों का हाल ये है कि वो बातिल के हथियार लेकर हक को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, उन्होंने मेरी आयात को और उन तनबीहात को यानी वार्निंग्स को जो उन्हें दी गई मजाक बना लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे कि
इसमें ये कहा गया है कि ये रसूलों को हम इसलिए भेजते हैं कि फैसले का वक्त आने से पहले लोगों को फरमाबरदारी के अच्छे और नाफरमानी के बुरे अंजाम से खबरदार कर दें, मगर ये लोग मगर ये बेवकूफ़ लोग इन पेशगी तंबीहात से यानी वार्निंग से कोई फ़ायदा नहीं उठाते और इससे अंजाम बद को देखने पर जिद करते हैं। और मतलब ये है कि अजाब देखना ही मंजूर है तो पैगंबर से उसका मुतालबा ना करो। वो कहते थे ना कि अच्छा अजाब है तो हमें ला के दिखा दो, तुम इतना डराते हो हमें, अजाब आएगा कब आएगा कहाँ आएगा। तो ये कह रहे हैं अल्लाह ताला कि पैगंबर अजाब देने के लिए नहीं बल्कि अजाब से पहले सिर्फ खबरदार करने के लिए भेजे गए हैं। तो इसलिए बेहतर है कि अपनी खैरियत मनाओ, क्योंकि अजाब जो है पैगंबर नहीं लाता जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो, वही फरिश्ता भी अजाब का पैगाम नहीं लाता या उसको नहीं दिखाता। तो ये खास बात थी जो उनको बताई गई। और शख्स से बढ़कर जालिम और कौन है जिसे उसके रब की आयात सुनाकर नसीहत की जाए और वो उनसे मुंह फेरे और उस बुरे अंजाम को भूल जाए जिसका सरो सामान उसने अपने लिए खुद अपने हाथों किया है। जिन लोगों ने ये रविश तैयार की है उनके दिलों पर हमने गुलाब चढ़ा दिए हैं और उन्हें कुरान की बात नहीं समझने देते, उनके कानून में हमने गिरानी पैदा कर दी है। तुम उन्हें हिदायत की तरफ कितना ही बुलाओ वो इस हालत में कभी हिदायत नहीं पाएंगे। यानी जब कोई शख्स या कोई ग्रोह दलील व हुज्जत और खैर ख्वाह नसीहत के मुकाबले में झगड़ालू बन जाता है तो हक का मुकाबला झूठ और मकर फलक के हथियारों से करने लगता है, तो अपने करतूतों का बुरा अंजाम देखने से पहले किसी के समझाने से अपनी गलती मानने पर तैयार नहीं होता, तो अल्लाह ताला फिर उसके दिल पर कुफल यानी ताला लगा देते हैं, उसके कान हर सदाए हक के लिए बहरे कर देते हैं। ऐसे लोग नसीहत से नहीं माना करते बल्कि हलाकत के गड़े में गिरकर ही उन्हें यकीन आता है कि वो हलाकत थी जिस पर आपको चलने से यहाँ तक पहुंचे। तेरा रब बड़ा दरगुजर करने वाला और रहीम है और उनके करतूतों पर उन्हें पकड़ना चाहता तो जल्दी अजाब भेज देता, मगर उनके लिए वादे का एक वक्त मुकर्रर है और उससे बच कर राह निकलने की कोई राह नहीं पाएंगे। यानी अल्लाह ताला का यह तरीका नहीं है कि जिस वक्त किसी से कसूर हुआ कोई गलती हुई उसी वक्त पकड़कर उसे सजा दे, ये उसकी शान रहीमी का तकाजा है। यानी वो इतना रहीम है कि मुजरिमों को पकड़ने में वो जल्दबाजी से काम नहीं लेता और मुद्दतों उनको समझने का मौका देता है, मगर सख्त नादान है वो लोग जो इस ढील को गलत फहमी में लेते हैं और ये गुमान करते हैं कि ख्वाह कुछ ही करते रहो उनसे कोई बात दुरुस्त नहीं होगी, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, वो इस समझे बैठे। ये अजाब रसीदा बस्तियाँ तुम्हारे सामने मौजूद हैं, उन्होंने जब जुल्म किया तो हमने उन्हें हलाक कर दिया और उनमें से हर एक की हलाकत के लिए हमने वक्त मुकर्रर कर रखा था। तो इशारा किस तरफ है, ये वो जो कौम सबा थी समूद और मदयन और कौम लूत वगैरह को जो है दयात जो थे और अब लोगों की जो निशानियाँ अभी भी वहाँ पर पड़ी हुई हैं जिन्हें कुरैश के लोग अपने तजारती सफरों में आते जाते देखते रहते थे, तो जिनसे अरब के दूसरे लोग खूब वाकिफ थे, इसलिए अल्लाह ताला इस इशारा से बता रहे हैं कि तुम जाके देखो उनका क्या हशर हुआ, नसीहत पकड़ने वालों के लिए काफ़ी है। सदाकल्लाहु अज़ीम आदमियों का अमाल नामा का बयान ही नहीं है बल्कि अच्छे लोगों के किताब के भी बारे में आया है कि जो लोग अच्छे अमाल उनके ज़्यादा होंगे उनकी किताब सीधा हाथ में दी जाएगी और जिनके अमाल भारी होंगे बुराई में उनके अमाल लेफ्ट हैंड यानी उल्टे हाथ में दिए जाएंगे। उसकी वजह यह है बताने की कि जो चीज़ कामयाब हो गया वो तो अपनी डिग्री लेकर खुश होकर अल्लाह का शुक्र अदा करता हुआ जन्नत की तरफ जाएगा तो वो तो कामयाबी हो गई, लेकिन अगर जो बचाना अगर किसी को है तो उसको ये बताना है कि अगर तुम ये करोगे तो तुम्हारा अंजाम हाथ में है, तो वो डरेगा कि भाई मुझे आग में नहीं गिरना है तो मैं क्या करूँ, और समझने की कोशिश करेगा। अगर उस वक्त फिर टेम्परेरी तौर पर अगर उसने मना भी कर लिया है तो बाद में उसका जमीर अंदर जो उसके रखा गया है वो मलामत करेगा, नफ्स लवामा कहेगा कि ये बात तुमको नहीं करनी चाहिए थी, गलत बात है, माफ़ी मांग लो अल्लाह से या बंदे से जिससे भी गलती हुई है और अपना अमाल नामा सीधा साफ करके जाओ इस दुनिया से, ऐसा ना हो कि तुम फिर माफ़ी का वक्त ही खत्म हो जाए और फिर बाद में तुम कुछ भी करते रहो माफ ना किए। तो जो इम्तिहान का वक्त है जो गुजर जाने के बाद फिर कोई कहे कि मुझे पर्चा दो मैं अभी लिख के अभी ठीक लिख दूंगा, अच्छा मुझे याद आ गया कौन सी सवाल का क्या जवाब है, तो वो घूमते हैं जो इम्तिहान लेता है वो वापस पर्चा तो नहीं दे देता उसको कि अच्छा ठीक कर ले। ये तो अल्लाह की शान है रहीमी है कि उसने यहाँ पर तुम्हें मौका दिया है समझने के लिए कि ये गलत काम किया है तो यहीं पर ठीक कर लो, यानी और मौका दिया है। अगर ये मौका उससे फ़ायदा ना उठाया तो फिर वो
इस्तेमालनामा निकल जाएगा तुम्हारे हाथ से और वो फिर उसके ऊपर नंबरिंग होगी कि कितने तुमने सही किया या गलत किया। दूसरी बात ये कि चूंकि शैतान और इंसान में फर्क ये है कि दोनों को इख्तियार दिए गए हैं अच्छाई करने और बुराई करने का, दोनों को इख्तियार, जैसे कि आया है कि फरिश्तों को इख्तियार नहीं दिया गया, जो उनको कहा गया वो करते हैं, तो फरिश्तों को कहा गया और तमाम कायनात में जो भी सजदा करने को किया उन्होंने, अगर इबलीस ने नहीं किया इसलिए कि उसको इख्तियार था कि करे या ना करे, और ना करने के बाद फिर उसने इल्ज़ाम दिया अल्लाह पर कि तेरी वजह से मैं मुझे यानी मैंने गलती की और गुनाह किया, उसकी वजह तुम हो यानी अल्लाह ताला की तरफ वो अपना गुनाह डाल रहा है। जबकि इंसान से जो गलती हुई हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जो गलती हुई उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं भूल गया था और मेरे को भूल तुमने दी और तुम्हारी वजह से मैं गलती कर गया, बल्कि उसने कहा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हमारे से हम दोनों से गलती हो गई अल्लाह हम दोनों को माफ़ फरमा दे और हम जो है तेरे दरबार में गुनाहगार हैं, और बहुत रोए और गिड़गिड़ा कर कई यानी महीनों सालों का आइडिया नहीं है दिया नहीं है, लेकिन ये जरूर दिया है कि फिर अल्लाह ताला ने उनको उनको तो ये तक दुआ मांगने तक नहीं आती थी कि किस तरह से दुआ मांगे कि अल्लाह कबूल करे, तो अल्लाह ताला ने फिर उनको सिखाया कि देखो इस तरह मांगा करो माफ़ी अगर मांगना है तो रब्बना ज़लमना अनफुसना वइल्लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, तो तब उन्होंने याद कर लिया और वो पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी और अल्लाह ने उनको माफ़ कर दिया। तो शैतान यानी शैतान और या इबलीस और इंसान ये फर्क है कि वो गुनाह करने के बाद वो अकड़ गया और इल्ज़ाम अल्लाह पे डाला, जबकि इंसान ने माफ़ी मांगी और कहा कि गलती मुझसे हुई है मुझे माफ़ कर दी। तो ये जहन में रखना चाहिए कि इंसान और शैतान में फ़र्क ये है कि शैतान जो है चूँकि अब मायूस हो चुका है तो वो चाहता है कि अपने साथ इंसानों की फ़ौज को भी अपने साथ लेके जहन्नुम के गड्ढे में गिरे, तो और उसके लिए उसने कहा भी है कि मैं हर तरफ से इस पर हमला करूँगा आगे से पीछे से जैसा भी यानी मौका मिलेगा, दुनिया की लज्जतों को दिखाऊंगा, माल और दौलत की तरफ ले जाऊंगा, दुनिया की जो अय्याशियाँ हैं उनको दिखाऊंगा और मुख्तलिफ किस्म के एक लंबी लिस्ट है वो उनको दिखाता रहूँगा, कहीं ना कहीं से तो वो फंस ही जाए, तो उसको इतना यानी गुरूर है अपने पर कि इंसान जो है मेरे कहीं बचेगा जितना भी बचेगा ये कहीं ना कहीं से मैं पकड़ लूँगा। और यही आपने देखा है कि अक्सर लोग जो जो गिरते हैं वो कहीं ना कहीं एक छोटी सी कहते हैं ना फेल इन फ्रॉम दी क्रैक, तो वहाँ से वो गड्ढे में गिर जाते हैं, तो अल्लाह ताला बचाए उन्हें और शैतान के उस हमलों से इसकी यानी काफ़ी बातें हो सकती हैं कि किस किस तरह से ये बहकाता है कि इंसान जो है अपने नफ्स की खातिर अपने बच्चों के खातिर, वही बच्चे जिसे आज वो एक अगर उंगली कट गिर जाए मामूली सी तो वो रात भर जाग के बच्चे को देखता है, उसी बच्चे को वो उस दिन जो है जहन्नुम में डालकर अपनी जान छुड़ाने के लिए कहेगा, ये खुद कुरान शरीफ में है। तो ये बातें बताता है कि ये तो दिमाग का यानी सेटअप ही चेंज हो जाएगा वहाँ पर, कि जो बच्चे के जिगर का टुकड़े को अपने इस दुनिया में बचाने के लिए कुछ हो जाए तो दुनिया भर की सैर करता है, जाता है उसको बचा ले कि किसी अस्पताल में जाए ये कर ले वहाँ जाए यहाँ कर ले, लेकिन वहाँ पर ये होगा कि उसी जिस घर के टुकड़े को आग में डालने तैयार हो जाएगा, कुछ सोच सकता है इस बात को कि माइंडसेट क्या होता वहाँ पर। इंसान को आग में गिरने और अपने अपने मुसीबत अपनी बदन को जलने से बचाने के लिए वो जान के टुकड़े को अपने जिगर के टुकड़े को भी आग में डालने उस दिन तैयार हो जाएगा। ये वो वाकयात कुरान बता रहा है जिसके समझने का थोड़ी सबक दिया जाए तो समझ में आता है कि इंसान जो है वो शैतान के किस कदर करीब रहता है और वो जो है वो बार बार उसको बहकाने पे मुसर रहता है और इंसान गलती से गिर जाने की उसके अंदर कमजोरी है, तो इसलिए हमेशा बार बार याद करते रहना चाहिए और माफ़ी मांगते रहना चाहिए कि हमें हमसे गलती होती रहेगी। और अल्लाह ताला कहता है सूरह मुज़म्मिल में वस्तग़फिरुल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, यानी इस्तग़फार पढ़ते रहो और उसने कह दिया है कि गफूर भी हूँ रहीम भी। इसमें ये बात हो रही थी कि जब अल्लाह ताला ने सबको कहा कि आदम को सजदा करो या ये ताज़ी में सजदा किया मगर शैतान ने इबलीस ने नहीं किया, पर वो यहाँ पर साफ ये बता दिया गया कि लोग ये ना समझें कि फरिश्तों में से था वो या फरिश्ता था या बाद लोगों में गलतफहमी है कि वो फरिश्तों में जो है सरदार था और वगैरह वगैरह, ये सब गलतफहमी दूर हो जाती है जब वो ये लफ्ज ये जुमला सामने आता है कि जिन्हों में से था इसलिए अपने रब के हुक्म की अताअत से निकल गया। अब यहाँ पर ये बात कहने के बाद अब जो हम लोग
अल्लाह को छोड़कर जो लोग उसकी यानी शैतान की औलादों की परस्तिश का मतलब यह है कि उनकी बातें सुनते हैं दुनियादारी के लिए, हालांकि वो तुम्हारे दुश्मन है। तो ये जो बदल लिया है तुमने कि खालिक कौन है और मखलूक कौन है, तुम क्लियरली अंडरस्टैंड कर लेते तो तुम शैतानों के फॉलोअर नहीं बनते। इसी बात को यहाँ पर इस तरह से बताया गया है कि मैंने आसमान और जमीन पैदा करते वक्त उनको नहीं बुलाया था, क्योंकि बाद लोग समझते हैं कि जब ये तकलीफ हो रही थी तो फरिश्ते और शैतान और जिन्नात वगैरह जो थे वो वहाँ थे और उसको अपने पार्टनरशिप में अल्लाह ताला ने रख के ये चीजें बनाई। तो इसका मतलब ये है कि ये काम जो है सिर्फ ये नहीं कि मेरा अपना अकेला है, बल्कि इसमें किसी की शिरकत, किसी चीज की भी इनकी शिरकत नहीं है। तो इसलिए मेरा ये काम नहीं गुमराह करने वालों से मुराद, क्योंकि वो गुमराह करने पर तुला हुआ है तो वो चाहता है कि वो ये समझे कि मेरे अख्तियार में भी कुछ चीजें हैं जो मैं कर सकता हूँ तुम्हारे लिए। तो ये बात क्लियर बताने के लिए कि अगर किसी को इबादत करनी है तो उसका मुस्तहक तो सिर्फ खालिक हो सकता है, और खालिक जो है वो लोगों ने उनको छोड़कर शैतान का हाल ये कि आसमान और जमीन की तकलीफ में उनको शरीक नहीं किया था, तो खुद मखलूक है। तो बाद लोग जो है तो गलतफहमी में रहते हैं कि बहुत सी चीजें जो है अल्लाह ताला ने छोड़ दी और वो जो है वो शैतान ने उनको बना दी वगैरह वगैरह। तो ये मुख्तलिफ किस्म के जो कंसेप्ट अकीदे दोनों लोगों में आ गए हैं उसके लिए ये बात बता रहे हैं कि मैं अकेला हर चीज का खालिक हूँ, कोई इसमें किसी की पार्टनरशिप नहीं है। ये बहुत जरूरी था और इसी बात को मुख्तलिफ तरीकों से इन आयात में जो हमने आपको रेफरेंसेस दिए हैं जो गुजर गए इससे पहले उसमें भी यही बात बताई गई थी कि ये रेफरेंस में कि क्या नाम है अपनी इनाह पर या अपनी मर्जी पर अपनी नफ्स को फॉलो करने के लिए उसको लीड नहीं किया यानी बनाया था। तो ये मतलब ये है कि सिर्फ अल्लाह की इबादत की जाए और शैतानों के मुख्तलिफ किस्म के अकीदे जो हैं वो सब जो हैं बिगड़े हुए हैं और उससे इंसान भाग सकता है। इसलिए हमें चाहिए कि उसकी जरूरत को या सरपरस बनाते हो यानी उसको हम फॉलो कर रहे हैं तो वो गलत है, वो तो तुम्हारा दुश्मन है। तो इसलिए तुम उसको दुश्मन को अपना अल्लाह के साथ शरीक मत करो, ये मतलब है क्या। और उसमें जो है तमाम चीजें आ गई जो जो भी आप सोच सकते हैं जो शैतानी अहमाल है। अगर पांच कॉलम बना ले आदमी और हर एक का एक पॉइंट दे के ये इस्लाम है, ये ईसाइयत है, ये यहूदियत है, ये बुद्धिज्म है, ये हिंदुइज्म है, ये लिख ले और उसने लिखा कि ये अल्लाह को एक मानते हैं, ये दो मानते हैं, ये तीन मानते हैं, ये पचास मानते हैं, दूसरा पॉइंट इनका रसूल है या नहीं है, इनका है इनका नहीं है, इनका नहीं, इस तरह कंपेयर करने के बाद फिर कंपेयर करते हैं इनकी रीडिंग पर कि इन्होंने क्या पढ़ा और इस टॉपिक पे क्या, ये इनका क्या अकीदा है, हमारा क्या अकीदा है, उसका क्या अकीदा है। जब हर एक का पढ़ता है आदमी तो उसका होराइजन वाइड होता है, लेकिन यहाँ हम ये है कि एक तो लिमिटेड पढ़ते हैं और फिर वो जो है चौथी पांचवीं जमात के बाद जो ये दीनियात खत्म कर दिया गया है पाकिस्तान में क्या किसी इस्लामिक कंट्री में नहीं है। तो नतीजा ये हुआ कि वो नॉलेज जो है वो बिल्कुल पीछे हो गई। उसकी मिसाल मेरे जहन में एक आई थी अभी पिछले दिनों कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बद्दू आए, उन्होंने कहा कि हम मोमिन हैं, हमें भी जो है माल जो गनीमत है उसका हिस्सा मिलना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने उनको फौरन जवाब दिलाया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि नहीं, तुम मोमिन नहीं हो, तुम सिर्फ मुसलमान हुए हो। तो अब इसका क्या मतलब है? तो वो लोग जो मुसलमान घरों में पैदा होते हैं और बच्चे वो मुसलमान तो होते हैं, वो मोमिन नहीं होते। मेरे जहन में ये बात आई, आप एग्री करें या नहीं, लेकिन ऐसा लगता है कि एक बद्दू थे जिनको मालूम हुआ कि इस्लाम अच्छी चीज़ है, वो इस्लाम ले आए। अब उनको इस्लाम के बारे में क्या उनकी लवाजमात हैं, क्या नेसेसिटीज़ हैं, क्या उनको उन पर क्या जिम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं, उनको बिल्कुल नहीं पता। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारे तो मज़हब जो है इतने डीप भी नहीं गया है तुमसे। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बड़े जो अच्छे साहबी थे उन लोगों को भेजा गाँव में और कहा कि जाओ इनको पढ़ाओ कि इस्लाम क्या है, उनको मोमिन बनाओ। तो बिल्कुल इसी तरह जहन में आता है मेरे वल्लाहु आलम से ये गलत कि जो बच्चा मुसलमान घर में पैदा होता है उसकी हालत उसी तरह की है जैसे वो मुसलमान हो गया, लेकिन वो मोमिन तो नहीं हुआ क्योंकि उसको पूरी तरह ही पता है कि इस्लाम के क्या लवाजमात हैं, व्हाट यू हैव टू डू और नॉट टू डू, और क्या उसके बैकग्राउंड में है। मिसाल के तौर पर एक शराब नहीं पीने को देख लीजिए। अब एक बच्चा जो क्रिश्चियन के घर में रहता है उसके रेफ्रिजरेटर में शराब की बोम और बियर की बातें रखी हुई हैं, तो एक टीनेजर जो है वो देखता है कि मेरे वालदैन ये पी रहे हैं तो देखूं मैं भी पी के कि है क्या।
तो नेचुरली वो उसमें इन्वॉल्व हो जाएगा शराब पीने में। लेकिन मुसलमान घर में अगर होगा तो वो बच्चा जो है उसको कभी उसने नहीं देखी तो वो पूछेगा ये शराब क्या है, ये क्या चीज़ है, क्यों पीते हैं लोग वगैरह वगैरह, उसको नहीं पता। तो जब उसको होश में आएगा तो समझाएंगे कि ये चीज़ ऐसी ऐसी होती है, इसमें ये खराबियाँ हैं, इसलिए मना किया इस्लाम में मना है, तो अब वो इस्लाम से मोमिन की तरफ बनने को जा रहा है। अगर उसने समझ लिया कि हाँ ये गलत है और मोमिन ये है, मुसलमान और मोमिन में ये फ़र्क है, तो वो जो है बिल्कुल वो कैफियत हो गई, वो बद्दू था और बाद में जो है मोमिन बन गया। वल्लाहु आलम, मेरे जहन में ये आता है कि मुसलमानों को चाहिए कि अपने बच्चों को मुसलमान तो बनाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उस घर में उनके पैदा हुए हैं, बहुत लकी रहे बच्चे और हम भी लकी रहे कि मुसलमान घर में पैदा हुए, लेकिन उनको मुसलमान से मोमिन बनाने के लिए जो काम होता है वालदेन का या माहौल का या मस्जिद का या शहर का या मुल्क का, वो जो है वो इतना एक्सपेंड होना चाहिए कि वो हर चीज़ क्लियर होती जाए ताकि मोमिन से मुस्लिम से वो मोमिन बन जाए। तो ये आपने जो कहा है ना बिल्कुल सही कहा है कि हमारे पाकिस्तान में एक ज़माने में जब मैं पला बड़ा था तो उस वक्त दीनियात जो है BSc तक हमारे सिलेबस उसको पास नहीं करने से फेल हो जा सकते थे। हमारे साइंस की डिग्री पे जो फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास थर्ड क्लास होती थी ग्रेड जिसे कहते हैं, वो इस्लाम की नॉलेज ना हो तो गिर जाते थे। अब जो है इस्लाम की नॉलेज नहीं होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो केमिस्ट्री फिजिक्स की नॉलेज के हिसाब से जो नंबर मिलते हैं उसी पर उसको फर्स्ट क्लास सेकेंड क्लास थर्ड क्लास मिलती है। तो कहने का मतलब यह है कि उसको मेहनत करनी पड़ती थी कि इस्लाम के बारे में जानो, उससे सवाल आप आएंगे तो उसके जवाब देना पड़ेंगे वरना नंबर कट जाएंगे, तो उसको एक प्रेशर था। अब वो प्रेशर हटा दिया गया है तो ना सिर्फ नॉलेज नहीं रही बल्कि अब तो कम्प्लीटली वो जो है मुसलमान घरानों में मुसलमान पैदा ज़रूर हो रहे हैं, सब मुस्लिम हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन वो मोमिन की तरफ जाने के लिए जो है कोई अच्छा रास्ता कार नहीं किया गया। And yours is the majesty of Allah. And it is only you, Ya Rabbul Alameen, that we worship. And we say and we believe, La ilaha illallah. Allahumma anta ghafiru zunbi wa qabili tawbi zil tawul. La ilaha illa anta wa ilayka al-masir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. اللهم بارك على سيدنا محمد والسلام على ازواجه واصحابه وتابعين الى يوم الدين امين امين grateful to you that you have made it possible for us to attend another virtual Saturday halaqa. Ya Allah, we are trying to learn the Quran and Majid, and we are trying to understand. Ya Allah, bless our efforts and help us to give us a broader and a deeper understanding of this wonderful book of yours. Ameen. Ya Allah, help us so we can all go to our Masjid soon without any innovation and any hesitation, without any fear. Ya Rabbul Alameen, innaka ala kulli shay'in muqtadiya, Ya Rabbul Alameen. Ya Allah, remove this deadly virus from the face of this earth. Ya Allah, and protect us, Ya Allah, from all evils of your creation. Ya Rabbul Alameen, Ameen. Ya Allah, good and bad, at times of ease and at times of hardships, Ya Rabbul Alameen. Ya Allah, make us not like those who have forgotten you. And you, in turn, have forgotten them from your rahmah. Ameen. Summa ameen. Ya Allah, forgive us. Forgive our family and friends and relatives. And forgive our loved ones who have passed away. Ameen. Ya Allah, we sincerely believe that one day each one of us will stand before you. We are very fearful of that day, Rabbul Alameen. We hope and pray that you'll be pleased with us that day. Ameen. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lana wa zunubana wa adkhilna jannatin adn wa man salaha min abaina wa azwajina wa zurriyatina innaka antal azizul hakim innaka antal ghafurur rahim amin allahumma amin allahumma innaka antal afuw wa tuhibbul afwa
Afu anna ya kareem. Ameen. Subhanaka rabbil izzati amma yusifun. Wassalamu ala al-mursaleen. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alameen. Ameen.